treatment of this jo illicit relation, you know, we have had in the past quite a few you know subjects like this. So isme aapne kya unusual kiya hai wo share kar lijiye, and plus anything you know unique about any of the characters or roles which you feel you would like to share. So Aware is as everybody knows, it's an anthology of 8 short stories, all based on the common theme of illicit relationships. The special thing about it is that all what we are propagating in the show is that when you cross the line, when the line is crossed, and at that point of time when the line is crossed, you are at a very delicate stage. You have the choice to cross it or not cross it, but temptation throws you in and you cross the line. Once you cross the line, you become vulnerable, and when you become vulnerable, anything can happen to you. More often than not, leads to betrayal, death, and crime, which is, and it's unpredictable. You cannot foresee this, which is the common thing for all our 8 episodes, and I think that's what makes it very special. So once you see the episodes, definitely, आपको एक thought आपके mind में आएगा कि मैं line cross करने से पहले एक बार सोच रहा हूँ. I'm sorry, I'm butting in, but can I request all the cast who have been part of Abel and Sheetal and the writers, is the cast here? I don't know about Shadip sir, but I think could you all come? And I know it's a bit of a crowd here, it's a small kind of thing, but it'd be great if you can all can come up here. Can you, may I request all of you? And now I mean, if you, anyone from media? Yes, yes. Media wants to question. Now you can ask questions. Tarun ji, आपका हमने ये आपने जो तारे दिखाए हमको अच्छे लगे, लेकिन क्या ये फैमिली के साथ देखा जा सकेगा, या इसमें कुछ और मैसेज भी आप देना चाहेंगे अच्छा सा कुछ कि लाइन क्रॉस करो या ना करो? यहाँ मैं तरुण जी के साथ साथ, आपने सवाल तरुण जी से किया है, लेकिन बात जहाँ पर ये है कि कौन से प्लेटफॉर्म पर है, तो फैमिली के साथ देखा जाएगा या नहीं जाएगा, तो मैं ये कहना चाहती हूँ यहाँ पर कि आजकल जो फैमिलीज हैं वो छुपा हुआ चीज़ों में ज़्यादा ना जा कर के खुल कर के बात करने में, और क्या फेस किया गया है, कैसे फेस किया गया है, उस पर ज़्यादा डिस्कस करते हैं. तो और मोर ओवर जब हम वॉचों की बात करते हैं, तो वो हर चीज़ उसके लिए फैमिली के साथ बैठ करके आप देख सकते हैं. तो ये तरुण जी का आधा जवाब मैंने लिया. बिल्कुल, आई एम सो ग्लैड, आई एम सो ग्लैड. बट इसमें मैं आपको बता दूं, 0% एडल्ट कंटेंट, 100% एंटरटेनमेंट. I would like to add one thing. This my whole thing of thinking, should I do this or no? Because I do not want to cross the line ever, because you know, family, and you know, I want to do things with that I can show my daughter, that I can be proud of. So I was very skeptical. Suresh told me there's nothing, but yet I was. They said I'll not make you do anything that you've not done on TV. So I'm sure it goes for all of us. Whatever we've done on TV, whatever's allowed on TV, we've all done just that. None of us has crossed the line. Hey, have you guys? Hello. Yeah, yeah. इसमें adult सिर्फ actor है. यहाँ पे center पे पहले तो अवेद की पूरी team को congratulations. और मेरा प्रश्न उर्वशी मैम के साथ होगा, एंड सबसे एक एक प्रश्न पूछूंगा, बट उर्वशी मैम को अगर माइक आवाज काफी है. उर्वशी जी वो तो है. उर्वशी जी पहले तो कांग्रेचुलेशन नए प्रोजेक्ट्स के लिए, एंड मैंने हमेशा देखा है आप हमेशा डिफरेंट डिफरेंट एक्सप्लोर करते रहते हो अपने प्रोजेक्ट्स को लेके. मॉर्निंग कोमोलिका का वो किरदार होगा, या फिर अभी हाल ही में नागिन, मैं जब देख रहा था नागिन का भी किरदार, बट इस किरदार की मैं बारे में पूछना चाहूंगा कि किस तरह से देखने मिलने वाला है ये किरदार, डिफरेंट होने वाला है कि सेम किरदार होने वाला जो आपने हाल ही में किया था, और इस किरदार के बारे में थोड़ा बताइए, और हाउ डिड यू गेट दिस प्रोजेक्ट. हाउ डिड आई गेट द प्रोजेक्ट, आई विल स्टार्ट विद दैट. आई गॉट द प्रोजेक्ट ऑब्वियसली बिकॉज़ वन फाइन डे सुरेश थॉमस जो है यहां पे, उन्होंने कॉल किया, बोलता अरे यार एक शो है, तुम करोगी शूटिंग, एक दिन का शूट है,
परसों है शूटिंग. एंड आई वाज लाइक अच्छा क्या है? उन्होंने बोला नहीं कुछ नहीं है, इट्स नॉट एन अडल्ट थिंग, कोई सीन नहीं, ऐसे कुछ भी नहीं. मतलब पहले तो वो उन्होंने दिया. एंड देन मैं उस वक्त नागिन ऑब्वियसली शूट कर रही थी, तो फॉर मी इट वाज वेरी डिफिकल्ट टू से यस. बट बिकॉज सुरेश एंड आई गो बैक मोर देन 22 इयर्स ऑफ फ्रेंडशिप, सो मैंने बिना सोचे समझे मैंने बोला यस मैं कर रही हूँ, नागिन से छुट्टी लूंगी, कुछ अच्छा करूंगी, कुछ नया करूंगी. और जब उन्होंने कहा, जब उन्होंने एक्सप्लेन किया कि क्या कैरेक्टर है, स्टोरी लाइन बेसिकली इज मोर इम्पोर्टेंट एंड इट्स मोर ऑन द लाइन्स ऑफ, वेल इट वॉज अ कॉर्पोरेट लेडी, शी इज अ बॉस, हाउ शी टेक्स एडवांटेज ऑफ हर को वर्कर्स एंड कॉलीग्स एंड एवरीथिंग वॉज डिफरेंट ऑब्वियसली. थोड़ा तो फायदा मैं भी उठाऊंगी ना, थोड़ा तो इलिसिट, तो मैं इलिसिट रिलेशन मैं बहुत टाइम से रख रही हूँ, टीवी पे भी रखे जा रही हूँ, बट ओटीटी पे पहली बार रख रही हूँ, तो यार प्लीज इसको थोड़ा अप्रिशिएट कर लेना. ओके, सो मेरा अगला प्रश्न विकास जी आपसे रहेगा. जी बताइए. आपके दो प्रोजेक्ट की मैं बात करूँ, शानदार और कुली नंबर वन, दोनों में मुझे कई हद तक एक जैसा किरदार दिखा, जिसकी पर्सनालिटी है, बॉडी है, सिक्स पैक्स है, एंड काफी अच्छा किरदार था दोनों की, मैं अप्रिशिएट करता हूँ. क्या उसी तरह का किरदार इसमें नजर आएगा कि कुछ डिफरेंट है? जैसा मैंने देखा आप लोगों की सारी, आरती जी की बात करूँ, सर की बात करूँ, उर्वशी, सबका किरदार थोड़ा थोड़ा दिखा, बट इतना अच्छे से मुझे नहीं दिखा, पर उसके लिए मैं देखूंगा जरूर. बट आपके किरदार के बारे में थोड़ा जानना चाहूंगा. देखिए, हम सबका एक अपीयरेंस होता है. मेरा जो अपीयरेंस है वो बॉडी वाला है, मस्कुलर नेगेटिव लुकिंग गाय. तो जो आपने शानदार में देखा या कूली नंबर वन में देखा, वो एक नेगेटिव बॉडी वाला बंदा था. इसमें एक डिफरेंट पर्सनैलिटी है. मैं इसमें एक सिंगर और राइटर प्ले कर रहा हूँ जो बहुत टाइम से काम नहीं कर रहा, तो उसकी लाइफ कैसे इस स्टोरी के दौरान जाती है वो सब है इसमें. एंड आई एम रोमांटिक लाइक आई वाज नेवर इन माय फिल्म्स, तो उससे ज्यादा रोमांटिक हूँ मैं यहाँ. वाज इट डिफिकल्ट फॉर यू? आस्क मी नॉट, आई एम नॉट. नहीं नहीं नहीं, मुझे आता ही नहीं रोमांस करने. हाँ, नहीं मुझे तो आता ही नहीं है ना, आता ही नहीं मुझे तो. कितना डिफिकल्ट हो गया था? जैसे नेगेटिव किरदार आपने किया है हाल ही में, एंड मस्कुलर बॉडी, उस तरह सिक्स पैक्स, हैव यू चेंज योर बॉडी पर्सनालिटी इन दिस? सर देखिए, 2020 ने हम सबकी बॉडी और पर्सनालिटी को चेंज कर दिया, तो ऑब्वियसली सारे सिक्स पैक खत्म हो गए. एक्टिंग का टैलेंट, अगर जिसने अपने क्राफ्ट पे काम किया है, जो घर पे बैठा था वहां पे हमने काम किया और क्राफ्ट हमारी सही हुई, उसके बाद ये थोड़ा डिफरेंट है. टोन निकालने में बिल्कुल मेहनत नहीं लगती, सब भी निकल जाती है, तो ये आई थिंक थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे. हेलो, आरती जी आपसे सवाल रहेगा. पहले तो आप सोशल मीडिया की, आप सोशल मीडिया गेम की मैं बात करूँ, काफी अच्छा गेम आप खेलते हो सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम पे हम देखते हैं आपकी तस्वीरें, फिटनेस को लेके काफी आप, और इसमें जिस तरह मैंने देखा हल्का सा मुझे क्लिप दिखा, बट थोड़ा किरदार के बारे में अगर, वुड यू लाइक टू से समथिंग अबाउट योर रोल एंड हाउ डिड यू गेट आफ्टर मेनी टाइम यू आर कमिंग फॉर द प्रोजेक्ट? करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग. नो, आई हैव डन, थैंक यू फॉर द क्वेश्चन, बट वी हैव डन महाभारत. यस, इट वाज अ लाइव प्ले एंड वो 2018 में आया था. आई हैव डन गुजराती फिल्म फिरा फिरी हेरा फिरी है वन, जीफा. अबाउट द ओटीटी, ओटीटी आई हैव डन वेब सीरीज ऑन वॉचो इटसेल्फ, बेफालतू, अगर आपको याद हो तो. बेफालतू की बात अभी, उसमें तो लाइक आई प्लेड अ लीड एंड इट वाज अ आउट एंड आउट कॉमेडी शो, बहुत धमाल था परसेप्ट पिक्चर्स का. एंड आई एम शूटिंग राइट नाउ फॉर अनदर शो स्टॉपर, इट्स अ वेब सीरीज. But this has come in this year. This show is the new opening dhamakedar. So, first blockbuster of 2023. So that's there. I just like to take the opportunity here because so many of our wonderful actors are here on stage. I just like to take out their names. You might not know their names because they were not on screen or called up here earlier. So I'll just introduce them. You can just give them a little encouragement. They're wonderful actors, and they'll be, all of them I'm sure will be a mark in the future. Yeah. So starting from here, Ashish Narula, Abhay Atri, Ghazal Sood, present teacher, Anurag Mishra, present sir, Kamal Maharishi, Anushree,
अजय धासु, प्रियंका सूद, जसनीत, रोहित, निशांत, जय निशांत, हाँ जय निशांत, निशांत कटुजा, and the youngest member of our cast is Franco Paul. This member is 15 years old, but she has an exam or something, so she won't come to that. I would like to request media persons, please, if they have some questions. वॉचो के मेकर्स से मेरा कुछ सवाल रहेगा. एक एक्सपेरिमेंट आप लोगों ने किया है इस में, जिस तरह फॉरेन की कंटेंट है जो हिंदी में लाए हैं और अलग अलग, मैं देख रहा था सबसे फेवरेट शो है उसकी भी झलक आई थी, बट इंग्लिश में भी अवेलेबल रहेगी इन फ्यूचर या फिर अभी अवेलेबल है? अभी जो हमारा पूरा इंटरनेशनल कॉन्टेंट है वो डब्ड है हिंदी में, और इंग्लिश में भी अवेलेबल रह सकता है इन द फ्यूचर, व्हाई नॉट. सो राइट नाउ वी आर एक्सप्लोरिंग ऑल ऑप्शंस, बिकॉज द आइडिया इज लाइक, जैसे हमने प्रेजेंटेशन में बताया कि वी आर ऑल्सो ऑपरेटिंग इंटरनेशनली नाउ. ओके, सो वहाँ पे कंटेंट जो है वो थोड़ा डिफरेंट मॉडिफाइड फॉर्म में होता है, और इंडियन मार्केट के लिए भी इट कुड ऑल्सो बी इन इंग्लिश. या ऑफ कोर्स यू आर राइट कि अभी हम कंसंट्रेशन थोड़ा हमारा हिंदी मार्केट को कैप्चर करने का ज़्यादा है, बट नो बाउंड्रीज एट ऑल. तो जब हम यहाँ पर अपना धाक जमा करके आगे बढ़ेंगे, तो जैसे जैसे कुछ जो कुछ भी बेहतर रखता रहेगा.